सबसे खास बात इस प्रोसेस से ना तो ऑयल अब्जॉर्ब हुआ, ना फटने का डर है और एकदम बढ़िया हमारे हल्के हल्के ऊपर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट साबूदाना वड़ा तैयार हो जाते हैं। नीचे से भी बढ़िया सा गोल्डन कलर आने देंगे। फ्लेम को लो मीडियम रखेंगे और आप देख सकते हैं एकदम प्यारा सा गोल्डन क्रिस्पी कलर आ गया है। हमारे क्रंची साबूदाना वड़ा है बिल्कुल तैयार और वो भी बिना झंझट और इतनी आसानी से। और वैसे भी हम सभी लोग व्रत में थोड़ा हल्का खाना चाहते हैं, डीप फ्राइंग नहीं चाहते, तो ये रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट है। आप चाहें तो